Namaste to all. Welcome to Abhyuday online classes. Here we have started with Coal and Petroleum. That is chapter 5 of class 8 science. Okay, in that we have covered terms to remember as well coal, fractional distillation of coal, natural resources. This we have covered in part 1st. Now in part 2nd, today we are going to start with petroleum. Okay, so now here we are going to deal with how petroleum is formed, what is the meaning of the word petrol, what are the different, how we can extract different things from the petrol. This we are going to deal now. See, we'll start with chapter 5, coal and petroleum. Our topic is petroleum. See, if we bifurcate the word petro means rock and oleum means oil. Okay, that is the oil which is obtained from rocks. That is petroleum. See, petroleum is a dark colored liquid and it is having a smell, very unpleasant smell, which we cannot bear. Okay, see, petroleum is a viscous dark color varying from amber to black fluorescent liquid which occurs deep inside the earth. It has an unpleasant odor. Petroleum is lighter than water. This I have told you that petroleum is a viscous liquid. That means and its odor is very unpleasant. Petroleum as it occurs cannot be used for any useful purpose. That is why petroleum is called as crude oil. Petrol जो है, वो जब निकाला जाता है oil refineries में से, वो crude कच्चा तेल होता है, crude oil बोलते हैं उसे। हम जब crude oil निकालते हैं, तो वो as it is petrol के form में नहीं होता, वो crude oil होता है, कच्चा तेल। इस कच्चे तेल से हम बहुत सारी दूसरी चीजें भी extract करते हैं। More usable form can be obtained by refining it. और जब हम इस क्रूड ऑयल को रिफाइन करते हैं, then we are going to get a number of things, number of useful things. Now, composition of petroleum. Composition of petroleum depends upon the place of its origin. है ना, जिस जगह पे मिलता है, उसके ऊपर डिपेंड करता है. जैसे बॉम्बे, है ना, गोदावरी डेल्टा, ये कुछ प्लेसेस हैं जहाँ पर ऑयल रिफाइनरीज हैं. तो हर एक जगह का पेट्रोल अलग अलग होता है, सेम नहीं होता, ठीक है? But it contains a large number of different hydrocarbon and certain organic compound containing nitrogen, oxygen, sulfur also. Now here, what are hydrocarbons? Hydrogen plus carbons, they form hydrocarbons. Okay, that is, it is a mixture of hydrogen plus carbon. Carbon आपको बताया था कि coal में ज्यादातर content किसका होता है? Carbon का होता है. है ना, तो हाइड्रोजन और कार्बन दोनों मिलके क्या बनाते हैं? हाइड्रोकार्बन्स. और उसके साथ नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, सल्फर और थोड़े से ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स होते हैं. सो वी कैन से दैट पेट्रोलियम इज अ कॉम्प्लेक्स मिक्सचर ऑफ अ लार्ज नंबर ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड ऑफ डिफरेंट टाइप मिक्स विद सलाइन वाटर एंड फाइन डस्ट पार्टिकल्स. ठीक है, तो हम कंपोजिशन में क्या बोलेंगे? पेट्रोल का जो कंपोजिशन है उसमें बहुत सारे हाइड्रोकार्बन्स है, ठीक है, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स है प्लस सी वाटर एंड फाइन पार्टिकल्स ऑफ सैंड. दिस इज ऑल द कंपोजिशन ऑफ पेट्रोलियम. ओके, नेक्स्ट, हाउ पेट्रोलियम इज फॉर्म्ड. अब पेट्रोल बनता कैसे है, ठीक है? पेट्रोल बनने का जो प्रोसेस है वो कैसे होता है कि जैसे सी एनिमल्स होते हैं, सी में जो वाटर बॉडीज होती हैं और जो सी प्लांट्स होते हैं, सी में बड़े बड़े जो एनिमल्स होते हैं, वो जब मरते जाते हैं तो वो सी के जो बेड होता है, जो फ्लोर होता है, जो अंदर जमीन होती है, उस पे आते जाते हैं. उसको हम सी फ्लोर बोलते हैं. उस पे आते जाते हैं तो क्या होता है, अंडर हाई टेम्परेचर प्रेशर एंड इन द एब्सेंस ऑफ एयर स्लोली दे मिक्स. I mean, millions and millions of years ago, they formed this crude oil. Okay, see, petroleum was formed due to decomposition of the organism living in the sea under
high temperature, high pressure and in the absence of air. यही मैंने बताया कि जो सी का फ्लोर होता है उस पे जो एनिमल्स होते हैं, जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो मर जाते हैं जब जमीन पे आ जाते हैं और उनके ऊपर मिट्टी की लेयर आती जाती है. बहुत सारा टेम्परेचर प्रेशर इसमें और इन द एब्सेंस ऑफ एयर, ठीक है, ये धीरे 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 डिग्रेड हो जाते हैं मिलियंस ऑफ इयर्स. द रिमेन्स ऑफ द डेड ऑर्गेनिज्म सैंक टू द बॉटम ऑफ द सी, दैट मीन्स दे जस्ट सैंक, मतलब सी के जो फ्लोर होती है उस पर जमते जाते हैं. ग्रेजुअली दिस वे आर कवर्ड बाय सैंड एंड क्ले ओवर अ पीरियड ऑफ मिलियंस ऑफ इयर. दिस रिमेन्स गॉट कन्वर्टेड इंटू पेट्रोलियम अंडर द कंबाइंड इफेक्ट ऑफ हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर एंड बैक्टीरिया इन द एब्सेंस ऑफ एयर. द पेट्रोलियम सो फॉर्म पासेस थ्रू पोरस रॉक्स अंटिल इट इज ट्रैप्ड बिटवीन सम इम्प्रीवियस नॉन पोरस रॉक्स. अब इस तरह जो पेट्रोल बना, जो क्रूड ऑयल बना, ठीक है, वो धीरे धीरे इम्प्रीवियस रॉक्स में आ जाता है. ठीक है, उसके बाद द मोर वोलेटाइल कंपोनेंट्स ऑफ पेट्रोलियम फॉर्म अ गैशियस कवर ओवर पेट्रोलियम. सच अ गैशियस मिक्सचर कवरिंग द क्रूड ऑयल इज नोन एज नेचुरल गैस. और इनके ऊपर एक ऐसी लेयर होती है, कवरिंग होती है, ठीक है, उस लेयर या उस कवरिंग को हम क्या बोलते हैं, नेचुरल गैस. अब हम डायग्राम देखते हैं. यहाँ पर देखिए पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस डिपॉजिट, ये रॉक्स है, ठीक है, रॉक्स के ऊपर वाटर की लेयर है, फिर इम्प्रीवियस रॉक है. हम किस तरह से निकालेंगे, ये ऑयल वेल्स की पाइप्स है, इन पाइप्स की हेल्प के थ्रू हम इसको एक्सट्रैक्ट करते हैं विद द हेल्प ऑफ मशीन्स. मशीन की हेल्प से हम इसको बाहर निकालेंगे. ओके, हियर वी हैव डिस्कस्ड वाटर पेट्रोलियम देन कंपोजिशन एंड हाउ डस फॉर्म. Now, see, mining of petroleum. अब अपन ने यहाँ पढ़ा कि इतना पेट्रोल बन गया, हम उसको अब माइन कैसे करेंगे, है ना. Now we'll see that how we will mine. Petroleum occurs at a depth ranging from a few hundred meters to about 2-3 kilometers. 2-3 kilometers से लेकर उससे डीप भी पेट्रोल मिल सकता है. Holes are drilled into the earth crust. Pipes are inserted until the pipe reaches the petroleum deposit. Crude oil gushes out of the pipe due to high internal pressure of the natural gas. Later, petroleum is pumped out with the help of pumps. आप example देखिए, आप लोगों ने boring होते देखा होगा, है ना. जब boring होता है तब कैसे होता है कि उसमें से पानी ऐसे अंदर से pressure से आता है, steam, ठीक है. जब हम hold करते हैं तो natural gas की pressure की वजह से क्या होता है, जो हम पाइप्स डालते हैं उसमें पेट्रोल ऊपर आता है, नॉट पेट्रोल, क्रूड ऑयल, है ना, क्रूड ऑयल वो ऊपर आता जाता है. ठीक है, जैसे हमने यहाँ पर पढ़ा, होल्स आर ड्रिल्ड इनटू अर्थ क्रस्ट एंड पाइप आर इंसर्टेड अंटिल द पाइप रीच द पेट्रोलियम डिपॉजिट. हमें हम जैसे बोरिंग करते हैं तब क्या करते हैं, पाइप अंदर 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 जमीन में डालते जाते हैं. कब तक डालते हैं, जब तक पानी नहीं आता, है ना. जब पानी आता है भले कितने भी अंदर जाए, हम कोशिश करते हैं कि उसमें से पानी निकल जाए, सेम ऑयल, बट ऑयल जो है हम उसके अंदर डालते जाते हैं पाइप्स. ठीक है, जहां पर ऑयल मिलता है हम पाइप्स, मैंने बताया नेचुरल गैस है तो नेचुरल गैस के कारण जो ऑयल है वो ऊपर की तरफ आता है. ठीक है, और प्रेशर, नेचुरल गैस का प्रेशर है ना, इस कारण ऑयल ऊपर आ रहा है और उस पेट्रोलियम को हम पंप आउट कर लेते हैं विद द हेल्प ऑफ पंप्स. पंप्स की मदद से आपके घर में भी बोरिंग होगा ना, तो पानी निकालने के लिए क्या यूज करते हैं हम, मोटर मशीन यूज करते हैं ना, मोटर लगी होगी आपके घर में, तो सेम ऐसे ही पंप यूज करके हम उसको एक्सट्रैक्ट करते हैं. ना रिफाइनिंग, अब व्हाट इज द रिफाइनिंग, दैट इज व्हाट एवर द क्रूड ऑयल इज, वी हैव टू रिफाइन इट, वी हैव टू टेक आउट द इम्प्योरिटीज फ्रॉम दैम. ओके, so petroleum consists of large number of saturated hydrocarbon mixed with seawater silt. That I've already explained that this petroleum is a mixture of hydrocarbon, organic solvents, sea water, silts. It cannot be used as such. हम उसको as it is नहीं use कर सकते. That's why we have to refine it. Okay. However, petroleum cannot be separated into several
that's by fractional distillation. हम इसको fractional distillation करके इसके main constituents को अलग करेंगे. ठीक है. The process of separating petroleum into usable fraction by fractional distillation is called refining of petroleum. It is also called fractional distillation of petrol. It is carried out in a petroleum refinery. देखिए अभी जो हमें पेट्रोल मिला हम बड़ी बड़ी पाइप्स के हेल्प से इसे पेट्रोल रिफाइनरी में ले जाते हैं. ठीक है. अब पेट्रोल रिफाइनरी में हम इसका फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करते हैं या रिफाइनिंग ऑफ पेट्रोल, रिफाइनिंग ऑफ क्रूड ऑयल. ठीक है. हमने जो ऑयल जो हमारे ऑयल वेल्स थे उसमें जो हमने ऑयल निकाला बड़े बड़े पाइप्स के थ्रू हम ऑयल रिफाइनरीज में ले गए. उन रिफाइनरीज में हम जो है इस क्रूड ऑयल को रिफाइन करेंगे या फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन बोलेंगे करेंगे. क्यों करेंगे, क्यों हम उसको फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन बोल रहे हैं, लेट्स सी नाउ. पेट्रोलियम इज रिफाइंड इन अ टॉल स्टील फ्रैक्शनल टावर. एक ऐसा लॉन्ग बहुत लंबा स्टील का फ्रैक्शन, ऐसे फ्रैक्शन मतलब पीसेस टुकड़े. ठीक है. ऐसे छोटे छोटे टुकड़े होते हैं है ना, उस उन टुकड़ों की वजह से हम क्या बोलते हैं, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन. पेट्रोलियम इज रिफाइंड इन अ टॉल स्टील फ्रैक्शनिंग टावर फिटेड विद अ होल शेल्स. क्रूड ऑयल इज हीटेड टू अबाउट 400 डिग्री सेंटीग्रेड इन अ फर्नेस एंड द वेपर इज फेड इनटू द टावर. सी दिस इज द फर्नेस है ना. सी डिफरेंट फ्रैक्शंस यू कैन सी, फ्रैक्शंस मतलब टुकड़े. ठीक है. इन टुकड़ों में हम अलग अलग चीजों को डिफ्रेंशिएट करेंगे. एज द वेपर मूव्स अप, वेपर्स क्या होंगे, ऊपर मूव करेंगे, द हाई बॉइलिंग कंपोनेंट्स गेट कंडेंस एंड रिटर्न टू द लेयर लोअर पार्ट. फिर ये कंडेंस होके वापस नीचे आएगा. द लोअर बॉइलिंग कंपोनेंट्स मूव अपवर्ड एंड कंडेंस इन द अपर पार्ट ऑफ द बॉयलर. द अनकंडेंस्ड फ्रैक्शन गोज आउट एज अ गैस थ्रू एन आउटलेट एट द टॉप. The gas which goes out of the column is known as petroleum gas. The least volatile fraction of petroleum is collected from the outlet at the bottom. है ना? Various fraction each having different boiling range are removed from the outlet at different heights. देखिए इसमें ये जो छोटे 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 fractions बने हैं इसमें क्या होगा, जो vapors ऊपर जाएंगे वो condense होके अलग अलग नीचे आ जाएंगे वापस. ठीक है. जो लेस वॉलेटाइल है जैसे लुब्रिकेटिंग ऑयल, पैराफिन वैक्स, एस्फल्ट, ये इस पाइप से निकल जाएंगे. 170 डिग्री पर फ्यूल ऑयल, 300 डिग्री सेंटीग्रेड पर डीजल, 200 डिग्री सेंटीग्रेड पर कैरोसिन और 150 डिग्री सेंटीग्रेड पर गैसोलीन पेट्रोल. और ये जो गैस होगी वो इस आउटलेट से बाहर हो जाएगी. हम यहां से क्रूड ऑयल डालेंगे और इस तरह से ये क्रूड ऑयल यहां से डालने के बाद इस पाइप के थ्रू इस फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन में जाएगा. ये एक फर्नेस है जिसमें अलग अलग टेम्परेचर मेंटेन किए हैं. फ्रैक्शन इसलिए बोल रहे हैं कि ये छोटे छोटे से फ्रैक्शन में डिवाइडेड है. ठीक है. जब इन फ्रैक्शन में अलग अलग टेम्परेचर में हमें अलग अलग चीजें मिलती है और जो गैस होगी दैट इज मूव्ड आउट बाय दिस आउटलेट और हर एक अलग टेम्परेचर पे हमको अलग चीज मिलेगी. ओके. सो this is how we get petrol and its different fractions in its fractional distillation container. This is we call as fractional distillation process or refining of petroleum. This is be done in a furnace. Now in our next video we'll see how different things are used, what are the things we are getting, how we are going to use it. Thank you.